हे गाइस, मैं हूं अर्चना गोयल और मैं इलाज.com पर चाइल्ड एक्सपर्ट हूं। आज मैं आपको बताने जा रही हूं ऐसे घरेलू नुस्खे जिनसे आप अपने बच्चे को सर्दी जुकाम और खांसी से घर बैठे निजात दिला सकती हैं। आपको डॉक्टर के पास जाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर आप घर के नुस्खे आजमाएंगी तो आपके बच्चे को इससे ज़्यादा फायदा मिलेगा और वो जल्द ही ठीक हो जाएंगे। तो पहला उपाय है, 1 कप सरसों के तेल में अजवाइन और लहसुन की 10 कलियां लेकर आप इसे पकाएं। थोड़ा ठंडा होने के बाद आप इसे बच्चे की मालिश करें। सरसों के तेल, लहसुन और अजवाइन में कीटाणु रोधक और विषाणु रोधक गुण होते हैं, जिससे क्या होगा, आपके बच्चे को अगर सर्दी लगी है, जुकाम है या फिर अगर बुखार भी है तो इस तेल की मालिश करने से आपके बच्चे का जो है बहुत ज़्यादा फायदा मिलने वाला है। आपके बच्चा जल्द ही ठीक हो जाएगा। दूसरा उपाय है, सहजन की आप कुछ हरी पत्तियां तोड़ लीजिए और फिर इसे कढ़ाई में 2 कप नारियल का तेल मिलाकर आप इसे अच्छे से पका लीजिए। जब ये तेल पूरी तरीके से गर्म हो जाए तो आप कढ़ाई नीचे उतार दीजिए और जब ये तेल थोड़ा गुनगुना रहे तो आप इसे अपने बच्चे के सर पर इससे मालिश करें इस तेल से। तो आपके बच्चे को इससे बहुत ज़्यादा फायदा होगा। अगर आपके बच्चे को सर्दी लगी है या फिर उसे जुकाम है, खांसी है, उसकी नाक बह रही है, तो इसमें बहुत ज़्यादा असरदार साबित होने वाला है। और ध्यान रहे कि अपने बच्चे को आप मौसम के अनुसार ही कपड़े पहनाएं, क्योंकि बच्चा जो होता है वो बड़ों के मुताबिक उसको ज़्यादा ठंड लगती है। तो अपने बच्चे को अच्छे से कपड़े पहनाएं, उन्हें ज़्यादा जो है हवा ना आने दें। उसके सर पे जो है अच्छी सी आप कैप पहनाएं जिससे उसके कान पूरे बंद रहें और उसे ठंड का ज़रा सा भी उसकी बॉडी पर कोई असर ना हो पाए। अगला नुस्खा है, आप आधी कटोरी देसी घी में 1 पीस जो है आप अदरक का डालें। इसे आप इसमें थोड़ा सा गुड़ भी मिला लें और इसे पूरी तरह पका लें। तो जब ये ठंडा हो जाए तो इसे थोड़ा थोड़ा आप बच्चे को खिलाएं। इससे बच्चे की जो खांसी है वो बहुत जल्द ही दूर हो जाएगी। बच्चे को गर्म पानी में गुड़, जीरा और काले मिर्च का मिश्रण दें। सर्दी, खांसी और गले की खराश अगर आपके बच्चे की है तो इस मिश्रण पे वो बहुत ज़्यादा असरदार साबित होने वाली है और आपके बच्चे को इससे बहुत ज़्यादा फायदा मिलेगा। जीरे और मिश्री का आप एक पीस कर इन्हें एक पाउडर तैयार कर लीजिए। जब भी आपके बच्चे को खांसी आए तो आप ये मिश्रण अपने बच्चे को दे दीजिए। इससे आपके बच्चे को बहुत ज़्यादा फायदा मिलेगा। आपके बच्चे की जो बॉडी में है वो हीट जाएगी और आपके बच्चे को जो है वो सर्दी और खांसी अगर है तो इससे बहुत ज़्यादा जल्दी निजात मिलेगी। अगला नुस्खा है, लहसुन की छोटी कली ले लीजिए आप, इसे पीसें और फिर इसमें थोड़ा सा शहद मिला लें और इसका एक पेस्ट तैयार कर लें। दिन में 1 या 2 बार आप अगर इसे बच्चे को देती हैं तो बच्चे की जो खांसी है वो बहुत जल्द ही चली जाएगी। बच्चे को सांस लेने में बहुत ज़्यादा आराम मिल जाएगा। अगला नुस्खा है, नींबू का रस, दालचीनी और शहद का आप एक मिश्रण तैयार कर लीजिए। ये सर्दी और खांसी और अगर आपके बच्चे को वायरल है तो वो इससे लड़ने में आपके बच्चे की बहुत ज़्यादा मदद करेगा। आपके बच्चे को ठंड का बिल्कुल भी असर नहीं होने देगा। ब्यूटी और हेल्थ से रिलेटेड ज़्यादा इन्फॉर्मेशन जानने के लिए हमारे फेसबुक पेज को लाइक करें या हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, या फिर आप हमारी वेबसाइट भी विजिट कर सकते हैं जो है www.ilaj.com।